بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے نہایت واجب الاحترام بزرگوں مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے یوتھ نوجوان دوستوں اور بھائیوں ہمارا آج کا یہ دوسرا سالانہ امام اعظم ابو حنیفہ نعمان بن ثابت سیمینار فیصلہ آباد میں منعقد ہوا ہے اور ہماری خواہش ہوگی کہ ہر سال ایک بار اس طرح اور اس سے بڑھ کر سیمینار آپ کے اس شہر میں منعقد کیا جاتا رہے میں بلکہ ساتھیوں کو بطور لطیفہ اور مذاق کے کہتا ہوں کہ اب فیصلہ آباد صرف آپ کا شہر نہیں ہے میرا بھی شہر ہے اس لیے کہ میرا سسرال ہے اور سسرال تو بندے کا اپنا شہر ہوتا ہے میں فیصلہ آباد آتا تو نماز قصر پڑھتا تھا اب قصر نہیں پڑھتا اب نماز پوری پڑھتا ہوں کبھی ساتھی کہتے ہیں کہ سسرال میں تو شہر قصر ہوتی ہے میں نے کہا تب ہوتا ہے کہ جب بیوی شوہر کے گھر میں رہے جب اپنے گھر میں شوہر آئے تو وہاں نماز پوری پڑھنی پڑتی ہے اللہ ہمیں بات سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے میں خیر گزارش کر رہا تھا ہمارا اتحاد اہل سنت والجماعت کے اسٹیج پر مختلف نوعیات کا کام الحمد للہ تعالیٰ جاری اور ساری ہے اور یہ کام صرف فیصلہ آباد یا سرگوزہ کی سطح پہ نہیں ہے آپ حضرات آج تسلیم فرما لیں تو آپ کی مرضی ہے نہ تسلیم فرمائیں تو کل آپ نے تسلیم کرنا ہے کہ ہمارا کام اتحاد کے اسٹیج پر بین الاقوامی سطح پہ جاری اور ساری اور اس چھوٹی چھوٹی محنت کے نتائج بحمد اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے مسلمان محسوس فرما رہے ہیں میں اگر صرف اپنی بین الاقوامی سطح پہ ورلڈ لیول پہ ہونے والے کام کی کارگزاری پیش کروں تو شاید بہت سارے احباب کو یقین بھی نہ آئے کتنے کم عرصے میں کتنا کام پوری دنیا کے اندر پھیلا ہے دنیا میں جہاں جہاں بھی اہل سنت والجماعت احناف سے تعلق رکھنے والے احباب موجود ہیں مسلسل ان کو تنقیدات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا اور تنقیدات کا جواب نہیں تھا ہم نے بحمد اللہ تعالیٰ بند کمرے سے نکل کر مسجد مسجد سے نکل کر بازار اور بازار سے نکل کر بڑے بڑے ہوٹلوں میں ابھی تک اقدامی کارروائیاں شروع نہیں کیں بلکہ دفاعی کارروائیاں شروع ہیں میں ان احباب کی خدمت میں بڑے ادب سے گزارش کرتا ہوں جو امام اعظم ابو حنیفہ پر پکنا اپنی زندگی کا مشن سمجھتے ہیں ہمارے دفاع کو ہماری کمزوری نہ سمجھیں بلکہ اس کو دیانت سمجھیں ہم نہیں چاہتے کہ ملک کو خانہ جنگی کی طرف دھکیلا جائے آپ اپنے مسلک پر رہیں ہم اپنے مسلک پر رہیں ہمارے مسلک پر کیچڑ تم نہ اچھالو تمہارے مسلک پر کیچڑ ہم نہ اچھالیں جو تمہاری شخصیات ہیں وہ تمہیں مبارک اور جو ہماری مقتدر شخصیات ہمیں مبارک
ये दुनिया भर का एक फितरी असूल है जिस पर किसी बंदे को कोई रोक नहीं सकता, लेकिन जब कोई दूसरे की मजहबी शख्सियात पर कीचड़ उछाले तो फिर बंदे की जज्बात मजरू होना एक फितरी अमल है। अभी तक हमारे इकदाम का सिलसिला नहीं है, हम खालिस अपने मसलक को दलाइल के साथ बयान करते हैं और हमें हक है हम अपने मसलक को भी दलाइल के साथ बयान करें। और जिस शख्सियत और जिस बुज़ुर्ग ने हमें मसलक मुरत्तब और मदवन करके दिया है उस शख्सियत और बुज़ुर्ग का तस्करा भी करें और उसका दिफा भी करें, इसलिए कि वालिद का अदब एहतराम भी होता है और औलाद अपने वालिदैन का तस्करा भी करती है। अगर वालिद पर कोई इल्ज़ाम लगाए तो हलाल की औलाद अपने वालिद का दिफा भी करती है। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह असहाबे पैगंबर के बाद सबसे पहली और सबसे बड़ी शख्सियत वो हैं कि जिन्होंने अहकाम शरीयत मुरत्तब फरमा के इस उम्मत को दिया है। क़यामत तक आने वाला कोई एक बशर ऐसा नहीं है कि जो शरीयत के अहकाम पर बात करे और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के उलूम से इस्तिफादा न करे। ये बात अलग है, कोई इस्तिफादा करता है और तस्करा भी करता है और कोई बंदा इस्तिफादा तो करता है लेकिन उस इस्तिफादे का तस्करा नहीं करता। अल्लाह हमें ये बात समझने की तौफीक अता फरमाएगा। क़यामत तक आने वाला कोई शख्स भी हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा नुमान बिन साबित रहमतुल्लाह अलैह के मुरत्तब और मुदव्वन करदा उलूम से इस्तिफादा किए बगैर आगे चल नहीं सकता। ये बात अलग है, कोई उनका तस्करा करता है कोई उनका तस्करा नहीं करता। आप दुनिया में जितना बड़ा इमाम तलाश करके लाओगे इमाम मालिक से बड़ा नहीं ला सकते, इमाम शाफी से बड़ा नहीं ला सकते, हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल से बड़ा नहीं ला सकते। या क़यामत तक जितना बड़ा मुहद्दिस तलाश करके लाओगे हजरत इमाम बुखारी से बड़ा आप मुहद्दिस तलाश करके नहीं ला सकते, लेकिन इमाम मालिक जैसा इमाम भी इमाम अबू हनीफा के हक में बोलता है, इमाम शाफी जैसा इमाम भी एतराफ़ करता है, हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल जैसा इमाम भी एतराफ़ करता है, इमाम बुखारी जैसा इमाम इमाम आज़म अबू हनीफा के शागिर्दों से सबक पढ़ के उनकी रिवायात अपनी सही बुखारी में लाता है, तो बाद में कौन होगा जो हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा के उलूम का इनकार कर दे। हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कितना बड़ा आदमी है लेकिन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं रईतु रजुलन लो कल्लमा का फिया दी सारिया अय्या जाला ज़हबन लकामा बिहुज्जत ही। मैंने एक ऐसे बड़े शख्स को देखा अगर इस लकड़ के सतून को वो सोने का सतून साबित करना चाहे तो दलील की बुनियाद पे साबित कर सकता है और इस शख्स का नाम इमाम आज़म अबू हनीफा। इमाम मालिक जैसा शख्स भी हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की शान में यूँ बोलता है हजरत इमाम मोहम्मद बिन इदरीस शाफी रहमतुल्लाह अलैह कितने बड़े इमाम हैं और इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में इरशाद फरमाते हैं कि मन अरादा अय्यारिफ अल फिकह फलयल्ज़म अबा हनीफा व सहाबहु फ़इन्ना नासा इयालुन अलैहि फिल फिकह। अगर कोई बंदा दीन में फकाहत और दीन में समझ हासिल करना चाहे तो इमाम आज़म अबू हनीफा और इनके शागिर्दों के पास जाए, इसलिए कि दीन को समझने और समझाने में इमाम आज़म अबू हनीफा यूँ हैं जैसे वालिद होता है और बाकी लोग यूँ हैं जैसे औलाद होती है। हज़रत इमाम शाफी एतराफ़ करते हैं हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह कितने बड़े आदमी हैं और इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाते हैं सुबहान अल्लाह। इस तरफ से सुबहान किस मकाम पे बोलते हैं आले अरब से पूछो, अरबी जानने वालों से पूछो। लफ्ज़ सुबहान मकाम ताज्जुब पे बोला जाता है। अल्लाह फरमाते सुबहान अल्लज़ी असरा बिअब्दिहि लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा इलल मस्जिदिल अक्सा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लफ्ज़ सुबहान बोला, लफ्ज़ सुबहान मकाम ताज्जुब पे बोलते हैं। हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल कहते हैं सुबहान अल्लाह मकाम ताज्जुब है हुआ मिनल इल्म व ज़ुहद व इसारिल आखिरा बिमहन ला युद्रिकु अहद अल अहद अबू हनीफा। उस मकाम इल्म और मकाम तकवा पे पहुंचे हैं वहां तक बहाबा के बाद उम्मत में कोई बंदा नहीं पहुंचा। इमाम मालिक भी मानता है, इमाम अहमद भी मानते हैं, इमाम शाफी भी मानते हैं और हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कितना बड़ा आदमी है अपनी सही बुखारी में
9,082 रिवायात को जमा करता है और हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जिन रिवायात पे नाज करते हैं कि मुझे इस रिवायत पे नाज है, मुझे इस रिवायत पे फख्र है। हजरत इमाम बुखारी फख्र कैसे करते हैं मैं बात समझाने के लिए कहता हूँ। मुझसे आपको अकीदत है या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन अगर किसी बंदे से अकीदत हो तो जलसे में आने वाला कहता है कि मैंने सामने बैठ के बयान सुना है, दूसरा कहता है मैंने मुसाफा किया है, तीसरा कहता है मैंने मुआनका किया है, तो देखो आदमी किस तरह फख्र करता है। इसी तरह मुहद्दिस और पैगंबर के दरमियान जितने फासले कम होते चले जाए उतना बंदे का फख्र बढ़ता चला जाता है। फख्र की बात आई है मैं दरमियान में बतौर शौक के जुमला कहता हूँ, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु को भी फख्र है, हज़रत मुआज़ बिन जबल को भी फख्र है। हज़रत अबू हुरैरा का फख्र क्या है, उन्होंने अर्ज किया या रसूल अल्लाह मैं हदीसे याद करता हूँ मुझे भूल जाती है, मेरा दिल करते है आपकी हदीस से मुझे महफूज रह जाए। अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया चादर बिछा दो, हज़रत अबू हुरैरा ने चादर बिछा दी, नबूवत में बरकत वाले हाथ उस चादर पे लगा दिए और फिर चादर अबू हुरैरा के सीने से लगाई है। अबू हुरैरा कहते हैं मुझे फख्र है मेरे सीने को वो चादर लगी जिस चादर को नबूवत के हाथ लगे हैं। अदमात बिन जबल कहते हैं मुझे भी फख्र है, भाई आपको फख्र किस बात है, मैं समझाने के लिए मुकालमा कह रहा हूँ, मुझे फख्र इस बात पर है कि जब अल्लाह के नबी ने हजरत मुआज़ से पूछा तुम यमन जाओगे मसला कैसे बताओगे, मैं मसला कुरान से बताऊंगा। हज़रत मुआज़ से पूछा फ़ैलम तज़द अगर किताबुल्लाह में न मिले तो मसला कैसे बताओगे, कहा कि सुन्नत रसूलिल्लाह पैगंबर की सुन्नत से बताऊंगा, क्या सुन्नत में न मिले जवाब कैसे दोगे, कहा अज्तहिदु बिरायी हुज़ूर मैं इज्तिहाद करूंगा, मेरे नबूवत ने एक फेल किया एक और इरशाद फरमाया, मेरे पैगंबर का फेल किया था अपने हाथ हज़रत मुआज़ के सीने पे रख दिया है, मैं सिर्फ इसी पे बात करना चाहता हूँ। अबू हुरैरा ने कहा मुझे फख्र है नबी का हाथ चादर पे लगा, चादर मेरे सीने को लगी है। हज़रत मुआज़ कहते हैं मुझे फख्र है मुझे बला वास्ते चादर नबी का हाथ बराह रास्त लगा है। हज़रत अबू हुरैरा को पैगंबर ने चादर दी जिस चादर पे नबूवत का हाथ लगा है, हज़रत मुआज़ को नबी ने बला वास्ते चादर हाथ दिया है, दोनों में फर्क क्या है। अबू हुरैरा को मुहद्दिस कहते हैं, हज़रत मुआज़ को फकीह कहते हैं, मुहद्दिस की जरूरत अलग होती है फकीह की अलग होती है, मुहद्दिस की जरूरत हाफजे की थी, नबी ने हाथ चादर पे लगाया चादर मुहद्दिस के सीने को लगाई है और फकीह के सीने में चादर ही डायरेक्ट हाथ लगाया। हुजूर ने सिर्फ जिस कई को बंद नहीं करते जिस कई को बंद कर थोड़ा सा सादा करो, मैं देहाती खतीब हूँ ना इसलिए मैं कहता हूँ स्पीकर भी देहाती हो ताकि स्पीकर और खतीब आपस में लड़ते ना रहे तुम तमाशा देखते रहोगे, स्पीकर भी देहाती हो खतीब भी देहाती हो तो फिर मामला बिल्कुल ठीक रहता है। अब ठीक हो गया ना, तवज्जो रखें मैं बता ये रहा था कि आदमी फख्र किस बात पे करता है मुझे ये नेमत मिली है। हजरत इमाम बुखारी कहते हैं मुझे फख्र है मैं 4,00,000 हदीस का हाफिज हूँ, बहुत अच्छी बात मुझे फख्र है मेरी बुखारी में 9,000 हदीसें हैं, हमने कहा अच्छा लेकिन मजीद फख्र मुझे इस बात पर है कि मेरी इस बुखारी में 22 रिवायात वो हैं कि जिनमें मेरे और पैगम्बर के दरमियान सिर्फ 3 दावी हैं, मुझे इस पर फख्र है। इमाम बुखारी फख्र करते हैं किस बात पर, इमाम बुखारी और पैगम्बर के दरमियान सिर्फ 3 दावी आते हैं, मुझे इन हदीसों पे फख्र है। हम इमाम बुखारी से पूछते हैं कि जो आपने 22 रिवायात पढ़ी है जिन पे तुम्हें फख्र है इनका और पैगंबर का वास्ता बहुत कम है, आप बता सकते हैं इनमें आपके उस्ताद कौन है। इमाम बुखारी कहते हैं क्यों नहीं बता सकता, मैंने 11 रिवायतें जिस उस्ताद से पढ़ी वो मक्की बिन इब्राहिम है, मैंने 6 जिस उस्ताद से पढ़ी अबू आसिम अन-नबील है, मैंने 3 हदीसें जिस उस्ताद से पढ़ी उसका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अंसारी है, मैंने एक हदीस जिस उस्ताद से पढ़ी उसका नाम खल्लाब बिन यहया है, मैंने एक हदीस जिस उस्ताद से पढ़ी उसका नाम खालिद है। मैं पूछता हूं ये 22 जिस नाम से पढ़ी है ये 5 बनते हैं ये 5 शेख हज़रत इमाम बुखारी से पूछो ये 5 हैं कौन जिन रिवायतें आपने पढ़ी और पैगंबर के पास जल्दी पहुंचे। हज़रत इमाम बुखारी कहेंगे मैंने जिससे पढ़ी 11 रिवायतें नाम मक्की बिन इब्राहिम है और शगिर्द इमाम आज़म अबू हनीफा का है, मैंने जिनसे 6 रिवायतें पढ़ी नाम अबू आसिम अन-नबील है शगिर्द इमाम आज़म अबू हनीफा का है, मैंने जिनसे 3 रिवायतें पढ़ी मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अंसारी है शगिर्द इमाम आज़म अबू हनीफा का है। जिन 22 पे बुखारी को फख्र है उनमें 20 के उस्ताद इमाम हनीफा के शागिर्द।
मैं कहता हूँ इमाम बुखारी अबू हनीफा के पास कैसे जाता है, लोगों को बात समझ नहीं आती, अल्लाह में बात समझने की तौफीक अता फरमाए। तुम्हारे शहर में भी कई होंगे एतराज़ करने वाले, लेकिन तू करे एतराज़, हमें तुम्हारे एतराज़ में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन हमारा मौकफ तो हमसे सुनो ना। हजरत इमाम आसिफ अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, मैं बता ही रहा था कितना बड़ा आदमी। कभी लोग कहते हैं तुम इमाम आसिफ अबू हनीफा का नाम लेते हो, जितना तुमने नाम इनका लिया है तकलीद करते हुए इमाम बुखारी का नाम ले लेते। मैंने कहा क्यों? कहते इमाम बुखारी बहुत बड़ा आलिम है, इमाम अबू हनीफा बड़ा आलिम है, अगर तकलीद करनी ही थी इमाम बुखारी की कर लेते। मैंने कहा दोनों में फर्क क्या है? मैं उनकी बात नकल करके कहता हूं। कहते अगर ये पूछा जाए अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस कौन है, तो लोग कहते हैं इमाम बुखारी है। मैंने कहा में बुखारी अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस है तो तुम तकलीद इसकी कर लो, ये बड़ा मुहद्दिस जो है। मैंने कहा मैं एक बात कह दूं, मेरा इमाम इमाम आज़म अबू हनीफा ये मुज्तहिद और माजूर है, पैगंबर का सहाबी, पैगंबर का सहाबी महफूज है और नबी मासूम है। जब एतराज़ मुज्तहिद पे हो तो जवाब में महफूज सहाबी को पेश करते हैं, और जब एतराज़ सहाबी पे हो तो दलील में मासूम नबी को पेश करते हैं। एतराज़ मेरे इमाम पे किया कि तुम इमाम बुखारी जो मुहद्दिस बहुत बड़े शुमार होते हैं, मैं इस पे बहस नहीं करता, ये बड़े मुहद्दिस इमाम बुखारी हैं, ये बड़े मुहद्दिस इमाम आज़म अबू हनीफा। मैं तेरी बात मान के कहता हूं कि इमाम बुखारी जो बड़े मुहद्दिस हैं तकलीद इनकी कर लेते। मैंने कहा मेरा सवाल ये है, मेरे पैगंबर के सहाबा में से मुझे वो शख्स बताओ जो सहाबा में सबसे बड़ा आलिम है। कहते इमाम अबू बकर सिद्दीक है। मैंने कहा मुझे वो नाम बताओ जो पैगंबर के सहाबा में सबसे बड़ा मुहद्दिस है। कहते हजरत इमाम अबू हुरैरा है। मैंने कहा मेरा मसला तो साफ हो गया, जब मैंने कहा जी बड़ा मुहद्दिस इमाम बुखारी है और बड़ा आलिम इमाम अबू हनीफा है, उधर बड़ा मुहद्दिस इमाम अबू हुरैरा है, इधर बड़ा आलिम इमाम अबू बकर सिद्दीक है, तो जब अबू हुरैरा बड़े मुहद्दिस थे तो तुम उनकी इमामत मान लेते हैं ना, खलीफा उन्हें मानते, तुमने खलीफा सिद्दीक को क्यों माना है? कहते जी अगर बड़े मुहद्दिस तो वो है, लेकिन बड़े आलिम इमाम अबू बकर है, हमने इमामत इनकी मानी है। मैं कहता हूं अगर मान भी लिया जाए बड़ा मुहद्दिस इमाम बुखारी है तो हमने तकलीद इमाम अबू हनीफा की है, सहाबा के नक्शे कदम पे चलते हुए। अगर ये बड़े मुहद्दिस अबू हुरैरा थे लेकिन उन्होंने मुसल्ले इमामत इमाम अबू बकर को दिया है, अगर ये बड़े मुहद्दिस इमाम बुखारी हो हमने मुसल्ले इमामत इमाम अबू हनीफा को दिया है, जिस तरह सहाबा ने तरजीह बड़े आलिम को दी है हमने तरजीह बड़े आलिम को दी, हमने तरजीह बड़े आलिम को दी है। एक बंदा कहते हैं दोनों में फर्क क्या है, इमाम बुखारी भी इमाम अबू हनीफा भी। मैंने कहा जो फर्क इमाम अबू हुरैरा और इमाम अबू बकर में है इनमें वही फर्क है। मेरे कहते जी क्या मतलब? मैंने कहा मतलब ये है कि जब कोई बंदा मसला इमाम अबू बकर से पूछता रजी अल्लाह अन्हु वह मसला नबी वाला बताते, लेकिन काल अबू बकर क्या क्या बताते, उन पे गलबा खशियत का था। जब कोई मसला इमाम अबू हुरैरा से पूछता काल रसूलुल्लाह क्या क्या बताते, उन पे गलबा मोहब्बत था, ये चाहता अल्फाज भी नकल करते। और जब को मसला इमाम अबू हनीफा से पूछे काल अबू बकर क्या क्या बता, काल अबू हनीफा क्या क्या बताते, उन पे गलबा खशियत का है। जब मसला इमाम बुखारी से पूछा वो काल रसूलुल्लाह क्या क्या बताते, उन पे गलबा मोहब्बत का है। इमाम बुखारी अबू हुरैरा के नक्शे कदम पर है, इमाम अबू हनीफा हजरत इमाम अबू बकर के नक्शे कदम पर है, अबू बकर के नक्शे कदम पे चला। जो सहाबा ने मकाम अबू बकर को दिया हमने मकाम अबू हनीफा को दिया। जो जिसके नक्शे कदम पे चलता है, जो जिसको ज्यादा उसके उत्साह मिलते हैं तो फिर उसी को कबूल किया करते हैं। मैं बता ये रहा था हजरत इमाम अबू हनीफा, जब तूने कहा बुखारी और इमाम अबू हनीफा, मैंने कहा तकाबुल कभी ना करना, लेकिन कर भी लेगा तो भी इमाम अबू हनीफा जीत जाएगा। मुझे एक बंदा कहने लगा इमाम बुखारी तो बहुत बड़े आलिम है, इमाम अबू हनीफा भी बड़े आलिम है, जब तुमने तकलीद करनी ही थी तो फिर इमाम बुखारी की कर लेते। मैंने कहा मैं हर्ज तो नहीं था, लेकिन इमाम बुखारी में इमाम अबू हनीफा एक बहुत बड़ा फर्क है। मुझे कहते हैं क्या फर्क है? मैंने कहा इमाम अबू हनीफा बात मदीने की करते हैं, इमाम बुखारी भी बात मदीने की करते हैं, लेकिन बुखारी की रफ्तार कम है, अबू हनीफा की स्पीड ज्यादा है। मुझे कहते हैं क्या मतलब? मैंने कहा इमाम बुखारी मदीना देर से लेकर चलते हैं, इमाम अबू हनीफा मदीना जल्दी लेकर जाते हैं। अगर फैसलाबाद एयरपोर्ट से एक फ्लाइट मदीना मुनव्वरा में जाए और वो 5 घंटे में लेकर पहुंचे, और दूसरी फ्लाइट फैसलाबाद से मदीना मुनव्वरा जाए और 1 घंटे में जाए, फैसलाबाद वालों मुझे तुम बताओ तुम किस फ्लाइट पे जाना पसंद करोगे, 1 घंटे वाली या 5 घंटे वाली? बोलो किस पे? लेकिन 1 घंटे वाली बात भी वही करेगा जो यहाँ से मदीना जाना चाहे, और यहाँ से मदीना जाने को शर्क कहते, उधर तो 1 घंटे वाली पर भी नहीं जाना, 5 घंटे वाली पर भी नहीं जाना।
अगर तुम्हें मेरी बात न समझ आए तो मैं खुलकर कह देता हूँ ताकि बात लगी लिपटी न रह जाए। अभी तो किसी गैर मुकल्लिल अहले हदीस आलम से मसला पूछो, हजरत जी एक मसला पूछना है, हाँ जी बताओ क्या मसला है। मेरे बेटे को मदीना का इकामा मिलता है, मदीना मुनव्वरा का वीजा मिलता है, 10,000 रियाल तनख्वाह मिलती है, मदीना मुनव्वरा जा सकते हैं। वो कहेगा हलाल माल कमाना इबादत है, फैसलाबाद भी ठीक है मदीना भी ठीक है, माल कमाने के लिए मदीना जा सकते हो। फिर जरा दूसरे दिन मसला पूछना, हजरत जी मेरा बेटा कहता है कि मैंने मदीना मुनव्वरा जाना है, पूछो किस लिए, कहेगा नबी का रोजा देखने के लिए जाना है। कहा नहीं जाना, ये तो शिर्क है, माल कमाने के लिए जाए तो फतवा जवाज का है, नबी का रोजा देखने के लिए जाए तो फतवा शिर्क का है। देवबंद वाले कहते हैं नहीं नहीं, अगर माल कमाने के लिए जाए तो जायज है, रोजा देखने के लिए जाए तो सवाब है। माल कमाने के लिए जाए तो जायज है और रोजा देखने के लिए जाए तो फिर ये सवाब है। मैंने कहा तेरा तो रोजे से ताल्लुक नहीं है, तुझे तो एक घंटे वाला जहाज मिले तूने तब भी नहीं जाना। लेकिन देवबंद वाले तो कहेंगे नहीं भी 5 घंटे वाला नहीं, 1 घंटे वाले जहाज पे बैठ के मदीना मुनव्वरा जाएंगे। अगर तुम्हें मेरी बात पे यूं नकीन आए, आप जरा सुबह अपने फैसलाबाद शहर में बाहर निकलना और बाहर निकल के पोस्टर देखना, बड़े बड़े पोस्टर भी होंगे, बड़ी बड़ी पैना फ्लैक्से भी होंगी और बहुत बड़े बड़े बैनर भी लगे होंगे और उसमें मान होगा तारीखे ये तहफ्फुज़े नमूसे रिसालत के नाम पे काम करेंगे और झूठा प्रोपेगंडा होगा और साथ जमात उद्दावा ये बड़े बड़े बैनर लगाएगी और नाम बदल के कहेंगे तारीख हुरमत रसूल और ऊपर लिखा होगा कि नमूसे रिसालत के लिए जान भी कुर्बान है। तो मेरी बात को तनकीदी निगाह से देखना, इनके बड़े बड़े बैनर पे मदीने की खजूर की फोटो होगी लेकिन मदीने की रोजे की तस्वीर नहीं होगी। देख लेना, अगर मदीने की रोजे की तस्वीर आए तो मुझे बता देना कि नहीं मौला गुमन फैसलाबाद गैर मुकल्लद बदल गया है, उसने खजूर की बजाय रोजा मान लिया है। देवबंद वालों को तुम देखोगे एक तरफ तस्वीर काबा की है, एक तरफ पैगंबर के रोजे की है, उसके बैनर को देखेगा तस्वीर मदीने की खजूर की होगी, मदीने की रोजे की नहीं होगी। फिर मान ले देवबंद का ताल्लुक मदीने के रोजे से है, तेरा ताल्लुक मदीने की खजूर से है। नहीं समझे, अब खजूर से मराद पैसे रियाल है, खजूर से मराद क्या है रियाल, तेरा ताल्लुक सऊदीया के रियाल से है और देवबंद वाले का ताल्लुक सऊदीया के रोजे मेरे प्यारे पैगंबर के साथ है। खैर मैं मिसाल समझा रहा था, मुझे कहते इमाम बुखारी भी बड़े आले, इमाम अबू हनीफा भी बड़े आले, लेकिन तुमने तरजीह इमाम अबू हनीफा को क्यों दी है। मैंने कहा वजह यह है, मेरी वजह पे गौर करना, मैंने कहा वजह इमाम बुखारी भी बात मदीना की करते हैं, हजरत इमाम अबू हनीफा भी बात मदीना की करते हैं, लेकिन दोनों में फर्क क्या है। एक जहाज फैसलाबाद से मदीना मुनव्वरा ले चले और फैसलाबाद से चलने वाला जहाज 5 घंटे में लेकर चले और दूसरा जहाज 1 घंटे में लेकर चले, आप किस जहाज पे जाना पसंद करोगे बताओ भाई, किस जहाज पे 1 घंटे पे, क्यों आपको मदीना से प्यार है, आप कहते हैं जल्दी चले। मैं कहता हूं हजरत इमाम बुखारी से हम कहे हमने मदीना मुनव्वरा जाना है, इमाम बुखारी कहेगा चलो, इमाम हनीफा से कहे मदीना मुनव्वरा जाना है वो भी कहेंगे चलो, लेकिन इमाम बुखारी की आप आखिरी हदीस मदारिस में पढ़ते रहते हैं। मैं कभी मदारिस वाले से कहता हूँ आखिरी हदीस हमसे भी पढ़ा करो, कभी हमसे भी सुना करो, और मुझे कभी बड़ा ताज्जुब होता है रात भी मारे की जगह जलसा था बुखारी चलती रात 12 बज गए, कहते हैं मौलाना गुमर से बयान करेंगे, जब लोग थक गए लोग उकता गए लोग सोने लगे अब हमारी बारी है। मैंने कहा मुझे समझ नहीं आती, कहते हैं बुखारी शरीफ शेख साहब खत्म करा लें आप तकरीर कर ले। मैंने कहा कि मुझे बुखारी आती नहीं है या मुझे बुखारी के दर्स देने नहीं दे रहे, कहते नहीं आप अवामी खतीब है। मैंने कहा मेरे बुखारी पे तकरीर सुनो तो सही ना, बुखारी पे मुझे बोलने तो दो। मैं खैर बात ये कह रहा था कि मैं कोई तनकीद नहीं कह रहा, यह मैं खुशतबी के लिए बात कहता हूँ। मैंने कहा इमाम बुखारी की आखिरी हदीस को उठा के देख लो सही बुखारी में, इमाम बुखारी क्या फरमाते हैं, बाबी काल हद्दसना अहमद इब्न अशकाब काल हद्दसना मोहम्मद इब्न फुसैल अन उमारत इब्न अलकाका अन अबी ज़ुरादा अन अबी हुरैरा قال قال رسول اللہ کلمتان حبیبتان الى الرحمن امام بخاری 5 راوی لائے ہیں ہم نے امام ابو حنیفہ سے پوچھا ہم نے مدینہ منورہ جانا ہے امام ابو حنیفہ کہتے ہیں ان ابی حنیفہ تھا ان انس ابن مالک قال قال رسول اللہ طلب العلم فریضۃ على كل مسلم امام بخاری واسطے 5 لاتا ہے ابو حنیفہ واسطہ 1 لاتا تو جلدی مدینے کون کو جاتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ امام بخاری تھوڑی سی دیر لگاتے ہیں اس لیے ہم نے ان کو چھوڑ کے امام ابو حنیفہ کو لے لیا ہے ہم جو کہ مدینہ منورہ جانا چاہتے ہیں اس لیے اب ایک بندہ کہنے لگا تم امام اعظم ابو حنیفہ کی بات کرتے ہو میں نے کہا جی بالکل شرع صدر سے بشوق سو کو ادب کرتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ تو مدینہ کے نہیں تھے امام صاحب تو کوفہ کے تھے میں نے کہا پھر کیا ہوا کہہ رہے تم کوفہ کی بات نہ کرو تم مدینہ کی بات کرو میں نے کہا بات میں بھی مدینہ کرتا ہوں لیکن فرق کیا
का है, मैं मदीना वाया कूफा जाता हूँ और ये दर्स मेरा नहीं है, इमाम बुखारी का है। इमाम बुखारी मदीना जाता है लेकिन वाया कूफा, हम भी मदीना जाते हैं वाया कूफा, तू वाया कूफा नहीं जाता, डायरेक्ट की बात करता है, तेरा ताल्लुक मुझसे भी नहीं है, तेरा ताल्लुक इमाम बुखारी से भी नहीं है। कहते इमाम बुखारी वाया कूफा जाता है, मैंने कहा बिल्कुल वाया कूफा जाता है। कहते दलील क्या है, मैंने कहा बुखारी की आखिरी हदीस दलील है, इमाम बुखारी जब मदीना ले जाने लगे तो वाया कूफा लेकर गए हैं, वाया कूफा कैसे, तवज्जो रखना। इमाम बुखारी कहते बाबी काल हद्दसना अहमद इब्न अशकाबा काल हद्दसना मोहम्मद इब्न खुज़ैमे, इधर देखिए, अन उमारा इब्न अलकाका अन अबी ज़ुरारा अन अबी हुरैरा काल काल रसूलुल्लाह। इमाम बुखारी कहते हैं मैंने इलम ये हदीस जो सुनाने लगो मदीने वाली, मैंने हदीस पढ़ी है अहमद बिन अशकाब से, उसने पढ़ी है मोहम्मद बिन फुज़ैल से, उसने पढ़ी है उमारा बिन काका से, उसने पढ़ी है अबू ज़ुरारा से, उनसे पढ़ी अबू हुरैरा ने। तो इमाम बुखारी जो चार वास्ते रहे, अहमद बिन अशकाब ये भी कूफे वाला है, मोहम्मद बिन फुज़ैल भी कूफे वाला है, उमारा बिन काका भी कूफे वाला है, अबू ज़ुरारा भी कूफे वाला है, अबू हुरैरा मदीने वाला है, इमाम बुखारी डायरेक्ट मदीने नहीं वाया कूफा जाता है, डायरेक्ट मदीना नहीं बल्कि वाया, तो बात समझ भी आ रही है कि नहीं, इमाम बुखारी डायरेक्ट मदीना नहीं बल्कि वाया कूफा, हम भी वाया कूफा गए, बुखारी वाया कूफा गया, तो कूफे को पकने वाले तेरा ताल्लुक हमसे भी नहीं है बुखारी से भी नहीं है, तो झूठ ना बोला कर, तेरा ताल्लुक ना इमाम बुखारी से ना ही हम से है, किसी और से ताल्लुक होगा उनकी बात कर। मैं बता ही रहा था इमाम बुखारी वाया कूफा गया है, डायरेक्ट तो मदीना नहीं गया। अच्छा एक शख्स मुझे कहने लगा अगर तुमने तकलीफ करनी है, चलो हम मान लेते हैं भाई तकलीफ के बाद तुम्हारा गुजारा नहीं, मैंने कहा गुजारा मेरा भी नहीं गुजारा तेरा भी नहीं, फर्क यह है कि मैं मानता हूँ तू मानता नहीं है, झूठ बोलता है, तकलीफ तो तू भी करता है तकलीफ हम भी करते हैं, फर्क क्या, हम एक ही करते हैं तो कई ही करता है, अगर तकलीफ करना शिर्क है हम छोटे मुशरिक तो बड़ा मुशरिक, क्यों, हमने एक इमाम को माना तूने हर मौलवी को माना, कहकर मैं तो नहीं मानता, मैंने कहा तू मानता है तूने मान लेना है लेकिन तू झूठ ना बोलना। आप कहोगे क्यों, मैं एक छोटी सी बात कहता हूँ जो आप हर गैर मुकल्लद से खुलकर सवाल कर सकते हैं, तो मैं किताब की कोई जरूरत नहीं है, तकलीफ का माना क्या है, अब बंदे पर एतमाद करे और तहकीक ना करे, दलील ना पूछे, इसी का नाम तकलीफ है ना, मसला पूछ ले तहकीक ना करे और उसको खुलूक ना करे, आप उसको कुरेदे मत एतमाद करे और मान ले। मैं गैर मुकल्लदीन से कहता हूं तकलीद तुम भी करते हो तकलीद हम भी करते हैं, हम सहाबा के शगिर्द इमाम आजम अबू हनीफा की करते हैं, तो अपने मोहल्ले के इमाम की करता है, हम तकलीद मसाइल में करते हैं, तो संजे में करता है, हम किस में करते हैं बोलो ना, और ये किस में करता है, मैं समझाऊंगा तुमने फिर बात मानी है, तुमको भी ये कैसे, आप किसी गैर मुकल्लद से कहो भाई तुम्हारी मस्जिद में जो इमाम साहब नमाज पढ़ाते हैं तो ये इमाम साहब इस्तंजा करके आते हैं, वो क्या जवाब देगा बताओ ना, क्या जवाब देगा बोलो, आप पूछो ना तेरे पास क्या दलील है, कभी तूने तहकीक की है मस्जिद के साथ तुमने कमरा बनाया है, भाई हम तो तहकीक करेंगे तो मानेंगे नहीं माने, कहते करता होगा, हमने कहे तो तकलीद है, तो तुमने तकलीद की इमाम का इस्तंजा मान लिया है, हमने तकलीद के बुनीफा के मसरे मान ले, तकलीद तो तू भी करता है, तकलीद हम भी करते हैं, नहीं करता तकलीद बोलो ना, नहीं करता, तुम इमाम की बात करते हो, मैं कहता हूँ अपनी माँ की भी तकलीद करता है, मैं भी करता हूँ वो भी करता है, मानते नहीं है, फर्क क्या, हम मान लेते हैं वो सिद्धी या मानता नहीं है, करता वो भी है, मुझे आप बताओ मेरे और आपके हालात ज्यादा होने पे कोई दलील नहीं है, क्या दलील है, हमारी अम्मी ने कहा बेटा ये तेरा अबू है, और तो कोई दलील नहीं है ना, बताओ कोई दलील है, कोई दलील नहीं है, कोई तहकीक नहीं है, कोई खोज खरीद नहीं है, माँ ने फरमा दिया हमने मान दिया, तो तकलीद और किसे कहते हैं, मानने पर आए तो माँ को मान ले, मानने पर इमाम के इस्तंजा मान ले, और ना मानने पर आए इमाम आज़म को हनीफा को ना माने, हमारे पंजाबी जुबान में कहते हैं टक्का टप्पण दे तो दरिया टप जाए, ना टपे तो दाड़ी ना टपे, ऐसे ही होता है ना, पैर छलांगने पर आए तो फिर दरिया को छलांग ले, और ना छलांगने पर आए तो खाल पर रुक जाए, क्या मैं नहीं रुकता, मैं आगे नहीं बढ़ता, मैं बात ये समझा रहा था हम इमाम आज़म अबू हनीफा की तकलीद करते हैं, चले सदर से करते हैं, हम यूं नहीं ऐसी बात करते हैं, मुझे शख्स कहने लगा इमाम आज़म अबू हनीफा की तकलीद करते हो, मैंने कहा जी बिल्कुल करते हैं, मुझे कहते हैं अल्लाह के पैगम्बर के बाद आप बताओ सबसे बड़े फकीह इमाम अबू हनीफा है, मैंने कहा नहीं इमाम अबू बकर है, कहते हैं उनके बाद इमाम अबू हनीफा,
है, मैंने कहा इमाम उमर है, मुझे कहते उसके बाद इमाम हनीफा है, मैंने कहा इमाम उस्मान है, मुझे कहते उसके बाद मैंने कहा इमाम अली है। कहते जब अल्लाह के नबी के बाद ये चार बड़े बड़े फुकहा तकलीद तरतीब में मौजूद थे तो तुम इनकी बजाय तकलीद उनकी कर लेते, मैंने कहा उनकी करते तो तुमने इतराज करना था, इनकी की है, इतराज तो किया मगर इतराज की गुंजाइश नहीं है। मुझे कहते जी वो कैसे, मैंने कहा नबी के जानशीन हजरत इमाम अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अनहु का नाम है, तो मेरे पैगंबर ने जो लोग पैगंबर को खुदा ने दिए, खुदा ने अपने पैगंबर ने अपने जानशीन को दे दी है। सिद्दीक अकबर के पास उलूम नबुव्वत के है, सिद्दीक के जानशीन का नाम हजरत इमाम उमर है, इमाम उमर के पास कुरान भी है, इमाम उमर के पास हदीस भी है, सिद्दीक की उलूम भी है, इमाम उमर के पास इमाम उस्मान को इनके पास कुरान भी है, हदीस पैगंबर भी है, सिद्दीक फारूक की उलूम भी है, इमाम उस्मान के पास अली को अली अल मुत्तदा के पास कुरान करीम भी है, हदीस पैगंबर भी है, उलूम सिद्दीकी भी है, उलूम फारूकी भी है, उस्मान उलूम उस्मानी भी है, अली सब के उलूम का जामे है। इसलिए मेरे अली मक्का मुकरमा से चले तो मदीना आए, पैगंबर के पहले जानशीन अबू बकर आज भी मदीना में है, पैगंबर के दूसरे जानशीन उमर है वो भी मदीना मुनव्वरा में है, तीसरे जानशीन उस्मान है वो भी मदीना मुनव्वरा में है, चौथे जानशीन अली है वो मदीना में नहीं है। अली मक्का से चले तो मदीना, मदीना से चले तो कूफा, आखिर वजह क्या है? अली अल मुत्तदा को भी तो खुदा मदीना में रख सकते थे, अली अल मुत्तदा को मदीना से खुदा कूफा क्यों ना है? इमाम अबू बकर मदीना है, इमाम उमर मदीना है, इमाम उस्मान मदीना है, अली अल मुत्तदा ने कूफा की बजाय मक्का मदीना मुनव्वरा की बजाय कूफा को तामीम कूफा जो शहर बना, अली मदीना को चले तो कूफा चलेगे और कूफा शहर कौन सा था? अपनी मर्जी से नहीं बना, अल उमर बिन खत्ताब ने हुक्म दिया है, साथ में नबी वकास ने बनवाया है। उमर बिन खत्ताब कौन है कि जिनके बारे में ऐलान नबुव्वत है कि इन्नल्लाह जालल हक्का अला लिसानि उमर व कल्बिहि, उमर सोचते भी ठीक है, उमर बोलते भी ठीक है, कूफा उमर की सोच का नाम है, कूफा उमर की फिक्र का नाम है, कूफे के डिजाइन अते उमर ने हुक्म दिया है, साथ में नबी वकास ने कूफे को तामीर किया है, अब्दुल्लाह बिन मसूद ने आबाद किया है, अली अल मुत्तदा मदीने को छोड़ के कूफा आए हैं। मैं बताने ये लगा था हमने इमाम आजम अबू हनीफा के क्यों माना, मैंने कहा सिद्दीक जानशीन पैगंबर है, उमर जानशीन सिद्दीक है, उस्मान जानशीन फारूक है, अली जानशीन हजरत उस्मान है, इन सब के उलूम का मजमा अली अल मुत्तदा है, इन सब के उलूम का खजाना अली अल मुत्तदा है। और इसी बात को मेरे पैगंबर ने समझाया, अगर तुमने फारूक के उलूम लेने हैं अली के दर पे आओ, अगर उस्मानी उलूम लेने हैं अली के दर पे आओ, सिद्दीक उलूम लेने हैं अली के दर पे आओ, उलूम पैगंबर लेने हैं अली के दर पे आओ, क्योंकि ये सबका साथी है ना। अली अल मुत्तदा ने उस्मान को देखा, अली अल मुत्तदा ने फारूक को देखा, अली अल मुत्तदा ने सिद्दीक को देखा, अली अल मुत्तदा ने पैगंबर को देखा, ये सबका शागिर्द है, ये सबका साथी है, सबसे उलूम नहीं है। मेरे नबी ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म वालीउल बाबहा, मुझ मोहम्मद को शहर इलम कहते हैं, अली को शहर इलम का दरवाजा कहते हैं। आज भी देख ले शहर इलम नबी मदीना में है और शहर इलम का दरवाजा अली कूफा में है, शहर इलम नबी मदीना में है और शहर इलम का दरवाजा अली, बोलो ना शहर इलम काली दरवाजा कहां पर है? कूफा। मैं बता ये रहा था इमाम मुनीफा को क्यों लिया है, मेरी दलील पे जरा तवज्जो रखना, नबी के उलूम सिद्दीक को मिले हैं, सिद्दीक के उलूम उमर को मिले हैं, उमर के उलूम उस्मान को मिले हैं, उस्मान के उलूम अली को मिले हैं, अली उल मुर्तजा मदीना से है तो कूफा है। ये कूफा कौन सी जगह है? जो अली की जाए शहादत है, अबू हनीफा की जाए विलादत है, अली उल मुर्तजा की जाए, बोलो ना अली उल मुर्तजा की जाए और हजरत इमाम अबू हनीफा की जाए विलादत है। आप प्याला बयान सुन रहे हैं ना पहला, और मैं दूसरा बयान कर रहा हूँ। मैं 9 बजे सरगोधा से बयान करके चलो, आप तो पहला बयान सुन रहे हैं और मैं रात 4 बजे सोया हूँ। कितने बजे? 4 बजे फजर की नमाज पढ़ के सोया हूँ। आप मेरे कल की मसरूफियत देख लें, और फजर के बाद मेरा दूसरा बयान है, आपका पहला बयान है। थकना मुझे चाहिए, आपको थकना चाहिए। बताएं मैंने 4 बजे सोकर कितनी नींद पूरी होगी? मुताला भी किया है और रस्ते में गाड़ी भी किया, मुताला भी किया है, मेहमान भी निपटाए हैं, मीटिंग भी की है, बयान भी किया है, और आपकी बात मौजूद हो। आप इसके बाद गर्मी में घर चले जाएंगे, आराम फरमाएंगे, और हमारा इसके बाद फिर 3 बजे बयान होगा एक जगह पर, फिर वो आराम फरमाएंगे, हमारा मगर के बाद दारुल कबीर आला होगा, फिर वो लगे रहेंगे, हमारे शाह के बयान एक और बात का बयान होगा, फिर वो आराम करेंगे, हमारे सोने की जगह और होगी। तो थकना मुझे चाहिए।
चाहिए, आपको चाहिए। मैं कहता हूँ अल्लाह तुम्हें ये दर्द अता फरमा दे, दर्द के बगैर बंदा दुनिया में चल नहीं सकता। मैं क्या, मैं तुर्शी कराची में था, उनका खिताबत का कोर्स चल रहा था, मुफ्ती अबुल बाबा साहब फरमाने लगे हमने आपका सबक रखा है। मैंने कहा मेरा ना तो मुश्किल है, मेरे शागिर्द है मौलाना रिजवान अजीज, मैं उन्हें भिजवाता हूँ वो पढ़ा देंगे। उनने दो दिन का सबक पढ़ाया, मैं जब मैं किसी मकसद के लिए पहुंचा तो फिर इकट्ठे हो गए, मुझे फरमाने लगे भाई हमारी खिताबत का कोर्स है इसमें तो भी सबक पढ़ा दो। मैंने कहा मैं सबक पढ़ा नहीं सकता। मुझे कहते हैं क्यों, मैंने कहा इसलिए कि तुम्हारे यहाँ खिताबत फन का नाम है, हमारे यहाँ खिताबत दर्द दिल का नाम है। दर्द दिल पढ़ाया नहीं जाता, दर्द दिल दिया जाता है। दर्द दिल पढ़ाया नहीं जाता, दर्द दिल दिया जाता है। ये बातें आज आपको समझ नहीं आनी, ये समझ तब आनी जब बंदा दुनिया छोड़ जाए। फिर लोग कहते हैं यार बात तो ठीक है, दादा आदमी तो ठीक था, लेकिन जिंदगी में लोग गालियां देते हैं और मौत के बाद कदर करते हैं। हमारा ताल्लुक गालियों की कदर से नहीं है, हमारा ताल्लुक तो मिशन से है ना। अल्लाह मुझे और आपको दर्द दिल अता फरमाए। आपने सुना है ना हजरत मौलाना इलियास नबर मरकदों के बारे में, यार रात घर में जाग रहे थे, आलिया मोहतरमा ने पूछा हजरत नींद नहीं आती, पर मैं नींद क्यों नहीं आती। उन्होंने कहा मैं रात को क्यों आप जागते हैं, फरमाते जो दर्द मुझे मिला है वो तुझे मिल जाता तो रात को एक नहीं दो जागने वाले होते। हम भी कहते हैं अल्लाह इस कौम को दर्द अता फरमा दे, इनको मसलक का दर्द दे दे और खालिस मसलक बयान करने की तौफीक अता फरमा दे। इत्तेहाद अहले सुन्नत वल जमात का प्लेटफार्म बिल्कुल खालिस प्लेटफार्म है, उसमें कोई मिलावट किसी किस्म की नहीं है, न फिरकी न फिरका, न बातली न बातल, न कुफरी न कुफर, कोई भी नहीं है। हमारा खालिस सबेत है, अल्लाह में खालिस सबेत को लेकर चलने की तौफीक अता फरमाए। मैं बताइए रहा था, अब बात समझ आई। हजरत इमाम आजम को हनीफा की जाए विलादत, अली अल मुर्तजा की जाए शहादत, अली अल मुर्तजा उलूम को लेकर वहां पहुंचे, अल्लाह ने इमाम हनीफा को पैदा फरमा दिया। अब अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह अन्हो का तख्त गुफा में है, जब अली अल मुर्तजा अमीर अल मोमिनीन गुफा में रहते हैं तो पैगम्बर के सहाबा अली अल मुर्तजा के मशीर है वो गुफा में आएंगे, पैगम्बर के सहाबा अली अल मुर्तजा के गवर्नर है रजी अल्लाह अन्हो तो फिर वो गुफा में आएंगे। जो काफा वो जगह था जहाँ नबी के सहाबा का आना और जाना था, फिर मैं यूं कहूंगा कि मेरे पैगंबर की सुन्नत लेकर जो सहाबा दुनिया में फैल गए थे उनके इस्तेमा का नाम कूफा है। वहां आएंगे भी वहां जाएंगे भी, खुरासान वाला भी वहां पे, यमन वाला भी वहां पे, शाम वाला भी वहां पे, मक्का वाला भी वहां पे, मदीने वाला वहां पे। जब वो मरकज़े खिलाफत बना है तो सबने वही आना और जाना है। पैगंबर की सुन्नत एक ने एक ली है, दूसरे ने दूसरी ली है, तीसरे ने तीसरी ली है। ये सब सुन्नतें जब लेकर फैलेंगे और फिर मकाम खिलाफत में आगे अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह अन्हु के पास में जमा होंगे। इमाम हनीफा को खुदा ने वो जगह दी है जहां सहाबा का आना और जाना था, पैगंबर की सारी सुन्नतें वहां मिला करती थी। इसलिए इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला उस शहर कूफा में पैदा हुए। मैं इसलिए कहता हूं मदीना हमारी मंजिल है, कूफा उस मंजिल का दरवाजा है। मदीना हमारी मंजिल है और कूफा उस मंजिल का दरवाजा है। ये मैं तो नहीं कह रहा, इसमें मैं तो नबी की हदीस लाया, अना मदीनतुल इल्म वाली और बाबुहा, मैं शहर इल्म हूं। अली शहर इल्म का दरवाजा, शहर इल्म मदीना में है और शहर इल्म का दरवाजा अली अल मुर्तजा कूफा में है। अच्छा दूसरी में दलील कहता हूं, उलमा खुसूसन तवज्जो फरमाएं। आपने कई बार की बात सुनी है लेकिन जो बात मैं कहना चाहता हूं जरा इस पे तवज्जो करें। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह फतुल बुखारी शरा बुखारी के मुकद्दमे में इमाम हजरत इमाम बुखारी के सफर नकल किए हैं। इमाम बुखारी कहां कहां पे पढ़ने के लिए गए थे तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने पढ़ने के लिए बसरा का सफर किया, मैंने पढ़ने के लिए जजीरा का सफर किया, मैंने पढ़ने के लिए शाम का सफर किया, मैंने पढ़ने के लिए हिजाज का सफर किया और मैंने पढ़ने के लिए कूफा का सफर किया। अब इमाम बुखारी तरतीब क्या बताते हैं, इमाम बुखारी फरमाने लगे कि जब मैंने सफर किया जजीरा का तो मैं दो मर्तबा गया, शाम और बसरा में मैं चार मर्तबा गया और हिजाज में मैं 6 साल ठहरा, और जब कूफा की बारी आई इमाम बुखारी कहते ला उसी कम दखलतु इला कूफा, मैं कूफा कितनी बार गया मुझे याद ही नहीं है। और अजीब बात यह है इतना बड़ा मुहद्दिस इतने बड़े हाफ़िज़ वाला बसरा जाना याद है, बसरा जाना याद है और शाम जाना याद है, जजीरा जाना याद है, हिजाज में रहना याद है, लेकिन कूफा की बारी आई इमाम बुखारी कहते मुझे याद ही नहीं है मैं कूफा कितनी बार गया। इसकी वजह क्या थी, इसकी वजह पर नुक्ता समझना। वजह यह है एक होती है मंजिल और एक होता है दरवाजा। आपका बच्चा एक मदरसे में पढ़ता है, पूछो बेटा इस मदरसे में कितने साल पढ़े हो, कहता जी 3 साल मैंने पढ़ के कुरान हिफ्ज किया। पूछो बेटा इस मदरसे के दरवाजे से तुम कितनी गार गुजरे हो, कहते अब्बू जान ये तो मुझे याद नहीं है मैं कितनी बार मदरसे में कितना अरसा ठहरा, ये तो मुझे याद है कितनी बार दरवाजे से गुजरा, ये तो मुझे याद नहीं है
आप स्कूल के बच्चे से पूछ लो, बेटा ये हाई स्कूल में कितने साल पढ़ा, कहेगा 10 साल, क्योंकि दरवाजे से कितनी बार अंदर गया और निकला, कहते हैं मुझे याद नहीं है। इमाम बुखारी से पूछो हिजाज कितने साल रहे, कहते हैं 6 साल, कूफा कितनी बार गए, मुझे याद ही नहीं है। पता चला इमाम बुखारी मदीना को मंजिल कहता है और कूफा को दरवाजा कहता है। मंजिल में रहने की जगह याद होती है, दरवाजे से गुजरने की जगह याद नहीं होती। यही बात तो हम कहते हैं, तो वाया कूफा मदीना जाओ, वाया कूफा मदीना गए, इमाम बुखारी जाए कोई एतराज नहीं है, हम जाए तो एतराज है। इससे पता चला ये बोझ हनफियत से है, तरीक की बुनियाद पर नहीं है। अल्लाह में बात समझने की तौफीक दे। मैं बता ये रहा था हमारे सेमिनार का नाम इमाम आजम अबू हनीफा नुमान बिन साबित सेमिनार है। आपके जहन में ये तो पता चले हमारा इमाम कितना बड़ा है, हमारे इमाम की हैसियत क्या है, हमारे इमाम का मकाम क्या है। जब जहन में मकाम आएगा, इमाम का इलम देखो बेमिसाल है, इमाम का तकवा देखो बेमिसाल है, इमाम की जहानत देखो बेमिसाल है, इमाम के कारनामे देखो बिल्कुल बेमिसाल है, इमाम की कुर्बानी देखो तो बिल्कुल बेमिसाल है। ताज्जुब की बात यह है, अल्लाह की कसम इमाम वरीफा का इलम देखो मिसाल नहीं मिलती, तकवा देखो मिसाल नहीं मिलती, और सदका और खर्च करना सखावत देखो तब भी मिसाल नहीं है, इमाम का जेल काटना देखो तब भी मिसाल नहीं है, मार खाना देखो तब भी मिसाल नहीं है, इमाम की तिजारत देखो तब भी मिसाल नहीं है, इमाम आज़म वरीफा के हज देखो तब भी मिसाल नहीं है, रात खड़े होकर इबादत करना देखो तब भी मिसाल नहीं है, शाम के साथ फजर की नमाज पढ़ना देखो तब भी मिसाल नहीं है। इसलिए दुनिया इसको इमाम नहीं इमाम आज़म कहती, इमाम नहीं कहते इमाम आजम कहते। मैं एक एक बात को शुरू करूंगा ना, ये इमाम का तकवा है, ये इमाम की तजारत है। फैसलाबाद ताजरों का शहर है, ताजरों का, आप भी ताजर हैं। हमारे इमाम आजम अबू हनीफा बहुत बड़े ताजर थे, लेकिन तजारत में क्या करते, जितना मुनाफा होता उसको 3 हिस्सों में तकसीम करते, एक हिस्सा मजीद तजारत पर लगाते और इमाम साहब 3 हिस्सों में, एक हिस्सा उलमा फुकहा को देते और एक हिस्सा अपनी जात और घर वालों पर खत्म करते। ताजरों तुम भी इमाम की तकलीद करके तिजारत को यूं शुरू कर दो। इमाम साहब की तिजारत के मुनाफे कितने हिस्से थे, 3 हिस्सा, एक दोबारा कारोबार पे, नंबर 2 उलमा सुलहा पे, और नंबर 3 हिस्सा घर व अपने घर वालों पे लगा लेते। अगर ताजर भी तिजारत शुरू करते, अब तो इमाम साहब की तकलीफ में करेंगे, तिजारत भी चलेगी, घर भी चलेगा, और उलमा फुकहा के दीन का काम भी होगा, उनको चंदे की हाजत नहीं, क्योंकि आप खुद दूध देने के लिए जाएंगे, वो चंदा मांगने के लिए क्यों आएंगे, ये मेरे इमाम की तिजारत है। एक बुढ़िया औरत इमाम साहब के पास आई, मैं अर्ज करता हूँ एक एक पहलू को लोगे ना, बहुत वक्त गुजरता है। इमाम साहब बस बुढ़ी आई, उसके बाद रेशम मौजूद था, कहा ये रेशम बेचना है। इमाम साहब ने कहा ये माइक कितने का है, उसने कहा ये 100 दिरहम। फरमाया नहीं नहीं सस्ता है, तूने सस्ती बात की है, इससे महंगा है, कहा ये 200 दिरहम। फरमाया नहीं और महंगा है, वो बेचने वाली कह रही है 100 दिरहम, इमाम कहते तो सस्ता बेच रही है, कीमत ज्यादा है। उसने कहा जी 200 दिरहम। फरमाया नहीं अब भी सस्ता है। उसने कहा जी 300 दिरहम। फरमाया नहीं नहीं अब भी तूने थोड़ी कीमत लगाई है। उसने कहा जी 400। फरमाया अब भी थोड़ी कीमत है। इमाम साहब तो बुढ़िया कहने लगी आप मेरा मजाक फरमाते हैं, मैं तजारत करने में खरीदने के लिए नहीं बेचने के लिए आई हूँ, और आप कहते तो सस्ता बेच रही है, इसकी कीमत बहुत ज्यादा है। पर मैं तुझे धोखा दे नहीं दूंगा ना, जो रेशम देने के लिए आई है, तू देहाती औरत है, तुझे नहीं पता इसकी कीमत ज्यादा है, तो ज्यादा कीमत वाली मैं कम कीमत में तुझसे कैसे लूंगा, तुझे समझ नहीं आनी। किसी मर्द को लेकर आ, एक मर्द आया, उससे पूछा इसकी कीमत कितनी है, उसने कहा जी 500 दिरहम। पर मैं आपकी मर्ज ठीक लगी है, 500 लो और रेशम बेच के चली जाओ। बताओ दुनिया में कोई ऐसा ताजर मिलता है कि देहात वाले ताजरों की कीमत बढ़ाता चला जाए। ताजरों आप गौर करो, मैं इसलिए कहता हूँ, आप देखो हमारा इमाम कितना बड़ा ताजर था और इमाम आज़म अबू हनीफा की तजारत का अंदाज कैसा था, तजारत को देखें तब इमाम अबू हनीफा बेमिसाल है। हमारे सुलहा यहाँ बैठे हैं, मौलाना जमील साहब बैठे हैं, मौलाना अरबी साहब होंगे या दीगर हजरात यहाँ पे होंगे, आपके फैसलाबाद में खानकाहें भी है, मैं खानकाह वाले से कहता हूँ इमाम आज़म अबू हनीफा को देखो, ईशा की नमाज के वजू की है, फजर की नमाज तक खड़े हैं। बताओ दुनिया में खानकाह का पीर कोई नजर आता है, अगर खानकाह में देखो अबू हनीफा तब भी बेमिसाल है। इबादत में देखो मिसाल ही नहीं मिलती। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह किस कदर इबादत के उमूर में इमाम साहब किस मकाम पे फैज दे। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह का अगर आप अकल देखें कि मसला हल कैसे करना है, फैसला कैसे करना है, और लोगों के दरमियान की वसालत कैसे करानी है, इमाम साहब तब भी मिसाल है। एक एक वाकया आप पेश करते चले जाए और आप इमाम साहब अकल में थंग रह जाएंगे। हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मसला कैसे बताते और कितनी दूर की बात कह देते, आप बंदा सोच भी नहीं सकता था इमाम साहब कैसी बात कहते। एक आदमी आया और इमाम साहब से आकर कहने लगा हजरत हम बहुत फंस गए हैं, मैं और मेरी बीवी बहुत उलझन हो गई है, हमें इस उलझन से निकाले। इमाम साहब वाले की उलझन क्या है, उसने कहा मेरी बीवी से अनबन हुई और मैंने बीवी से कह दिया अगर तू मुझसे अब पहले बात करेगी
अब तू मुझसे आज नहीं बोलती ना, तू मुझसे बात करेगी। अगर तेरी बात करने से पहले मैंने तुझसे बात कर ली ना, तो तुझे तीन तलाक। तू ही जब बात होगी तू ही पहले करेगी, अगर मैंने पहले कर ली तो फिर तुझे तीन तलाक। बीबी कहने लगी ये जो घर में जितना माल मौजूद है ना, अगर मैंने पहले कर ली वो सारा माल सदका है। उन्होंने कहा जी माम साहब क्या करें, अगर ये पहले बोलती है तो माल सदका होता है, अगर मैं पहले बोलती हूँ बोलता हूँ तो बीबी को तलाक होती है, मैं पहले बोला तो बीबी चली गई, ये पहले बोली तो माल चला गया। अब हम क्या करें इमाम साहब, मैं कोई नहीं तो इससे बात कर ले, तलाक भी नहीं होगी माल भी नहीं जाएगा। उसने कहा था कैसी बात करते हैं, फरमाते हैं मैं जो कहता हूँ वो बंदा इमाम अगर मैंने पहले बात की सारा माल सबका, अब अगर मैं बात करूं तो बीवी जाती है, ये बात करे तो माल जाता है। इमाम और मैं नहीं बात कर ले कुछ भी नहीं होता। सुफियान सौरी कह लगे कैसे वजह तो बताओ ना। इमाम साहब फरमाने लगे जब इसने कहा था अगर मैं पहले बात करूं तो तुझे तलाक, पहले तुझे ही बोलना पड़ेगा। इसके बाद बीवी बोल पड़ी थी, काजी बोल पड़ी थी। उन्होंने कहा उसने क्या कहा था, उसने कहा अगर मैं पहले बोलूं तो मेरा माल सदका। फरमाया देखो जब इसने कहा था अगर पहले मैंने की तलाक तो बीवी तो बोल पड़ी है ना, इसकी कसम तो खत्म होगी। इसके बाद ये बीवी ना बोले ये बोले, नहीं समझे भाई। जब उसने ये कहा था अगर तू तेरे बोलने से पहले मैं बोली तो तलाक, इसके बाद कौन बोली, बीवी बोली ना। और बीवी क्या कहती है अगर तेरे बोलने से पहले मैं बोली तो फिर मेरा सारा माल सदका। फरमा ये चुप हुआ बीवी बोल पड़ी, अब तलाक तो नहीं होगी ना। अब इसके बाद अगर बीवी पहले बोले तो फिर माल सदका होगा ना। अब बीवी गुफ्तगु के बाद तो तू पहले बोला है तो तलाक भी नहीं है माल सदका भी नहीं है, बीवी भी गर है माल भी गर। अब देखो इमाम साहब कलम देखो, एक बंदा आया कहने लगा हज मेरा बेटा बहुत तंग करता है। पर मैं क्या करता है, कहते इसकी शादी कर दो माल भी खर्च कर दो, माल उठा देता है कुछ दिनों बाद तलाक दे देता है, लड़की भी चली जाती है माल भी चला जाता है। इमाम साहब बात है कोई बात नहीं है, इसका भी हल निकालते हैं। होने के लिए क्या हल है, पर मैं इसको बाजार में ले जाओ, और दौर में लोनियों का दौर था। पर मैं इस बेटे से कहो जो लोनी तुझे सबसे ज्यादा पसंद होगी ना मैं वो खरीदूंगा, जो लोनी पसंद करे तो खरीद लेना। खरीद ली उसके बाद क्या इसी लोनी की इस बेटे से शादी करा दे, शादी करा दो। उन्होंने कहा फिर फरमाया देखो अब मिल्क तेरी है लोनी और बेटी इसकी है, तो अगर ये तलाक देगा तो लोनी भी घर में रहेगी माल भी घर में रहेगा, ना बीवी जाएगी ना मार जाएगा, तो तू यूं कर ले। हजरत इमाम आज़म को हनीफा का मैंने कहा इल्म देखें तब भी खुदा की कसम में मिसाल है, उनकी आप फतवे देखें तब भी मिसाल है, अच्छा इमाम साहब के मुनाजरे देखें तब भी मिसाल है। मैं मुनाजरे तो ज्यादा नहीं करता, मेरे बाद इंशाअल्लाह इत्तेहाद अहलुस सुन्नत वल जमात के मरकजी अमीर अदमान मुरीद अहमद मुनव्वर तामत बरकात और तशरीफ ला चुके हैं, इंशाअल्लाह हजरत का बयान होगा, आप इसको तवज्जो से समाअत फरमाएं। कारी साहब तशरीफ ला रहे हैं, जज़ाकअल्लाह। इन मशायख का ना हमारी संदेह जिस तरह इमाम बुखारी फख्र करते हैं हम भी फख्र करते हैं कि हमारी पुश्ते मशायख का हाथ है, अल्लाह इनकी उम्र में बरकतें अता फरमाए। आप तवज्जो रखें, आए जगह दें अब जगह दो कर सब इधर आए इधर आ, बड़ों की औलाद भी बड़ी होती है। मेरी बात पे तवज्जो रखें, मैं ज़्यादा वक्त लेता सिर्फ एक मुनाजरा सुनाता हूँ। मुनाजरे तो कई हैं इमाम साहब के, हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा की खिदमत में 70 खारजी आए। कौन आए? 70 खारजी तलवारें लेकर आए, मजमा बहुत था, रश लगा हुआ था। उन्होंने कहा जी हम आपके मेहमान हमें जगह दो, इमाम साहब मैं भी जगह खुली कर दो इनको बैठने दो। जगह खुली की वो 70 खारजी तलवारें ली और चारों तरफ खड़े हो गए। इमाम साहब फरमाया ये क्या, उन्होंने कहा हम तेरे खून के प्यासे हैं। कोई इमाम साहब को शैतान कहता अलहमदुल्ला, कोई बुरा भला कहता गंदे लफ्ज कहते। इमाम साहब फरमाया ये देखो तो मेरा खून तो करो लेकिन पहले मुझसे बात तो करो ना, मजा क्या है। उन्होंने कहा हम तुझसे मसला पूछते हैं तो गलत मसला बताएगा तुझे कतल कर देंगे। इमाम साहब फरमाया चलो तुम मुझे मारो मत मेरी बात सुनो। उन्होंने कहा जी आप बात शुरू करें। इमाम साहब पहले समझाते रहे कि खून ना करना चाहिए, आलिम का खून बहाना बहुत बड़ा जुल्म है बहुत बड़ा गुनाह है। जब नहीं बात आए उन्होंने कहा जी हमने तो मरना है
इमाम फरमाए तकल्लम और बिस्मिल्लाह, चलो बिस्मिल्लाह पढ़ के बात शुरू करें, बात खत्म हो जाएगी। अगर मेरा खून हलाल है आप करते ना, मैं तुम्हें रोकता नहीं हूँ। उन्होंने कहा जब ये बताओ, ये मस्जिद और वजमे के बाहर एक बंदा है और एक औरत है और दोनों की मैयत पड़ी है, उनमें औरत कौन सी है कि जिसने जिना किया था, अमल ठहर गया था और उसने बदनामी के खौफ से खुदकुशी कर ली और गुनाह कबीरा कर लिया। उनका मौका यह था, गुनाह कबीरा करने से बंदा काफिर हो जाता है। उन्होंने कहा कि ये औरत पड़ी है। इसी तरह उन्हें एक मर्द का नाम लिया, उस मर्द ने शराब बहुत ज़्यादा पिया, बहुत ज़्यादा शराब पीने की वजह से ओवरलोड हुआ और वो मर गया। बताओ इनके बारे में तुम क्या कहते हो, ये मोमिन है या काफिर? इमाम साहब फरमाने लगे ये मर्द और औरत जो दोनों की लाश पड़ी है ये यहूदी हैं। काजी नहीं, पूछा ईसाई हैं? उन्होंने कहा नहीं। कहा मजूसी हैं? काजी नहीं। इमाम साहब ने कहा ये कौन है? उन्होंने कहा ये वो लोग हैं जो कहते अशहद अल्लाह इला इल्लल्लाह व अशहद अन्न मुहम्मद अब्दु व रसूलु। इमाम साहब फरमाया अशहद अल्लाह इला इल्लल्लाह अशहद अन्न मुहम्मद अब्दु व रसूलु कहना ये मुकम्मल ईमान है या थोड़ा है? उन्होंने कहा जी मुकम्मल ईमान है। फरमाया जब मुकम्मल ईमान वाले हैं तो फिर मैं इनको काफिर कैसे कहूँ? तुम खुद तो कहते हो मुकम्मल ईमान वाले हैं। इसमें वो चुप हो गए। उन्होंने कहा चलो ये बात छोड़े, अच्छा आप ये बताएं आले जन्नत है आले जहन्नम है? इमाम फरमाते हैं मैं कौन हूँ तुम इनके बारे में कुछ कहने वाला, मैं कुरान देखता हूँ। इनसे बड़ा जुर्म कुछ लोगों ने किया था, हजरत इब्राहिम ने फरमाया था, इब्राहिम ने फरमाया अल्लाह जो मेरी बात माने वो मेरा है, वमन असानी फैन गफूरुर रहीम, और जो नाफरमानी करे अल्लाह तो गफूर रहीम है, तो माफ़ करना चाहे तो माफ़ कर सकता है। और इनसे बड़ा जुर्म एक कौम ने किया, ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से फरमाया इन तो अज़ब हूँ फैन इबादुक व इन तग़फिर लहुम फैन अंतल अज़ीज़ुल हकीम, अल्लाह तो अज़ाब दे तो दे सकता है और बख्शना चाहे तो बख्श सकता है। अच्छा फरमान लगे जब इब्राहिम कोई राय कायम नहीं करते, ईसा अलैहिस्सलाम राय कायम नहीं करते, तो मैं कौन हूँ तो राय कायम करने वाला? उस खादी तलवार उठा ली, उन्होंने कहा हम तौबा करके आज तुम्हारे हाथ पर बैत करते हैं, हमें मसला समझ आ गया। हजरत इमाम साहब का इलम देखो तो भी बेमिसाल है, अल्लाह ने बात समझने की तौफीक अता फरमाए। मैं क्या गुजारा जिस कर रहा था, हजरत इमाम आजम अबू हनीफा अल्लाह की कब्र पे करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए, हजरत इमाम आजम इलम ध्यानत तकवा सब पे बेमिसाल थे और हमने ऐसे ही इमाम साहब की तकलीद नहीं की, हमारे मशायख ने तकलीद की है, दलाल के साथ की है, इमाम साहब के उलूम को देख कर की है। मैं आपसे गुजारिश ही करूँगा आप अपने उनवानात में मुताला फरमाएँ, अपने उनवानात में कैसे सुने, अपने उनवान लिटरेचर जमा करें और लिटरेचर का मुताला फरमा के आगे चलें। यूँ नहीं चलना चाहिए तो बंदा एतराज़ करे तुम्हारे पास जवाब नहीं है। हमने इत्तेहाद अहले सुन्नत वल जमात के प्लेटफार्म पर कई एक काम शुरू किए हैं, आप शफकत फरमाएँ और में शामिल हो। शामिलों ने कमाना, हमने कोई फंड का मुतालबा नहीं किया। अगर आपके यहाँ नेट मौजूद है alitihad.org खोल लें, anamedia.com खोल लें या YouTube और Google पे सर्च करें इलियास गुमन लिख दें, आपके सामने हमारे पूरे दलाइल आ जाएंगे। अगर आप उनसे नहीं है, आपका रिसाले का अगर रिसाले का जो क्या माहनामा फकीर लगवा लें और सिमाई काफल हक लगवा लें, खवातीन के लिए बना दिया सुनत लगवा लें, निचले हाल में हमारी खवातीन और माएँ और बहनें भी ब्याह को शिमात फरमा रही हैं, हम उनसे कहेंगे माहनामा बना दे आलो सुनत लगवा लें। अगर आपका लिटरेचर का कुतुब का शौक़ है आप कुतुब ले लें, हमारे पास कुतुब मुख्तलिफ उनवानात मौजूद है वो मंगवा लें। और अगर आपका पोस्टरों का उनवान उनवान है आप अपनी बैठक को सजाएं तो पोस्टर लेकर सजा लें। हमारे लोग भी अजीब हैं, आप सीनियर लगवाते हैं अपने दलाल के पोस्टर क्यों नहीं लगाते? हमारे पोस्टर वो 4 कलर में है और 8 पेपर में है और हर एक मसले में मुस्तकिल पोस्टर मौजूद है, आप वो मंगवा लें। अच्छा आप इनमें से कोई काम भी नहीं कर सकते तो फिर सबसे आराम का साफ काम यह है कि साल में एक दो मरतबा होने वाले हमारे कोर्सेज में शिरकत फरमा लें, जो तलबा दौरा हदीस में है उनके लिए एक साल का कोर्स तखस्सुस तादी के बदावा उसमें शिरकत करें, जो तलबा दौरा हदीस में नहीं है 23 जून से लेकर 5 जुलाई तक मरकज आलो सुन्नत वल जमात 87 जनूबी सरगोधा उनके लिए 12 दिन का कोर्स है उसमें शिरकत फरमा लें। और जो ताजर या लोग न जा सके लाइव प्रोग्राम हमारा आना मीडिया alitihad.org के लाइव ये 12 दिन का कोर्स नशर होगा, आप उसको देखें। गुज़श्ता साल 380 उलमा और तलबा हमारे पास मौजूद थे और 8,500 बंदे बराह रास्त नेट पे बैठ के हमारे कोर्स को पढ़ते थे, आप उसके यूजर बने और आप उस कोर्स को घर बैठे पढ़ सकते हैं, इतना इंतमाम तो कर सकते हैं। अगर ये भी ना कर सके तो फिर आखिरी दर्जा हमारा एक सिरात मुस्तकीम कोर्स मौजूद है, मर्दों के लिए अलग है, खवातीन के लिए अलग है।
मैं आपसे गुजारिश करूंगा मर्दों में भी उसके अहतमाम फरमाएं, खवातीन में भी उसके अहतमाम फरमाएं। बेहमदिल्लाह ताला हर मौजू पे बहुत कम वक्त में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लिटरेचर तैयार करवा दिया है। अभी रमज़ान मुबारक आने वाला है, हमारे बहुत सारे उलमा और आइमा की ख्वाहिश होती है कि कोई ऐसा खुलासा छापे कि तरावी के बाद एक पारे का खुलासा आवाम को सुना दिया जाए, उसके नाम पर भी काम शुरू है। इन इंशाअल्लाह शबान में मुकम्मल तैयार होकर खुलासा आपकी खिदमत में आ जाएगा। अब पढ़ना तो हक है ना, हमने सारे काम कर लिए हैं, बाकी आप तो बहुत है। सिर्फ दो बातें अर्ज करता हूँ, मैं जद्दा में था, मुझे कुछ हजरात फरमाने लगे कि मौलाना फरद हाशमी के लिए आप कोई एक सीढ़ी लाज करें ताकि लोग उसको देखें और उससे दूर हो जाए। मैंने कहा भाई उसके खिलाफ सीढ़ी तब रिकॉर्ड कराएं, पहले आप खवातीन के कोरस तो शुरू कराए ना, उनसे हम रोक दें, खुद आप कोरस न कराएं तो लोग यार कैसे अजीब लोग हैं, अपना कोरस कराते नहीं है, बाजाने से रोक देते हैं। मुझे कहते हमारी मजबूरी है, उसका शार्ट कोरस मौजूद है एक साल का, हमारे पास शार्ट कोरस नहीं है। मैंने कहा तुम्हारी मजबूरी खत्म है, उसने शार्ट कोरस तैयार किया है, मैंने शार्ट कट कोरस तैयार किया है, उसका कोरस एक साल का है, मेरा कोरस 40 दिन का है। अब इससे ज्यादा क्या कर सकता हूँ, तुम कोरस मंगवाओ तो सही ना, मर्दों का अलग है खवातीन का अलग है, आप इसको आम फरमाए। इस तरह मैं बात कर रहा था, इंग्लैंड से एक दोस्त रब्ता किसी ने करवाया तो मुझे फरमान लगे जावेद गांधी जाकर नाइक ये बहुत बड़ा फितना है, इनके खिलाफ आपको काम करना चाहिए। मैंने वैसे कह दिया बात समझाने के लिए, मैंने कहा ये तो कोई फितने नहीं है, मुझे कहते जी बहुत बड़ा फितना है। मैंने कहा कैसे फितना है, कहते हैं उम्मत का ईमान तबाह करते हैं। मैंने पूछा जाकर नायक जावेद गांधी को मदरसे के तलबा सुनते हैं, मुझे कहते हैं नहीं। मैंने कहा खानकाह के मुरीद सुनते हैं, मुझे कहते हैं नहीं। तो मैंने कहा रायगढ़ के तबलीगी बुजुर्ग सुनते हैं, ये वक्त लगाने वाले, मुझे कहते हैं नहीं। मैंने कहा सुनता कौन है मुझे बताओ, कहते हैं जो मस्जिद में नहीं आते, घर बैठे चैनल खोलते हैं और जाकर नायक गांधी को सुनते हैं। मैंने कहा फिर उसके लिए मशवरे देने की बजाय आप इंग्लैंड से पाउंड भेजे, हम चैनल बनाए और जावेद गांधी का मुकाबला करें, कहते हैं वो तो जायज नहीं है। मैंने कहा फिर आप परेशान क्यों हैं, फिर मुझे बताएं परेशान क्यों, जब चैनल पे जाकर बात करनी ठीक नहीं है तो उसका मुकाबला घर बैठकर तो होगा नहीं, जहां वो बैठे वहीं जाएंगे ना, तो जिस मोर्चे से तोप गोला मारती है उस मोर्चे को उड़ाओगे तो मुकाबला होगा, उसकी तोप इधर है, तुमने फैरिंग किधर शुरू कर रखी है। मैंने कहा भाई यूं नहीं होगा, हम इसलिए जिस हद तक हमारे बस में था हमने मीडिया की जंग लड़ी है और बेहमदिल्लाह ताला इसको पूरी दुनिया ने महसूस किया है कि इत्तेहाद अहले सुन्नत वल जमात ने बगैर अस्करियत और बगैर सियासत के इल्मी जंग लड़ी है और दुनिया उसको महसूस फरमा रही है। दुआए फरमाए अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे इस काम को कबूल फरमाए और हजरत रईसुल मुनाज़िरीन हुज्जतुल्लाह फिल अर्ज़ मौलाना मोहम्मद अमीन पुकाड़वी नबर अल्लाह मरकज़हु की रूह मुबारक को हमारे पूरे अमाल का इसाले सवाब फरमा दे। अज़मानामा फकीह के एक शुमारे में एक जगह आया है रियाज गुमन साहब का निकाह मौलाना तलहा कादरी ने पढ़ाया है, दूसरी जगह पढ़ाया किसी और आलिम पढ़ाया, क्या निकाह दो मरतबा पढ़ाया, निकाह एक ही मरतबा हुआ, हुआ ये था कि निकाह आलिम ने पढ़ाया, मौलाना तलहा कादरी ने उसके अंदर दुआ फरमाई, उन्होंने फरमाया भी निकाह आप पढ़ा दें, मेरा मुँह मिजाज नहीं है और दुआ में करा देता हूँ, तो दोनों बातें ठीक है गलत तो नहीं है। इस पर आप मुबारक नहीं दी कि मुबारक हो मौलाना तलहा ने आपको निकाह पढ़ाया, इश्कार फिर भी कर दिया, यानी जो खुशी की बात है वो जिक्र नहीं की है, जो इश्कार थी उसको ठोंस दिया। मैं साथियों से कहता हूँ मुझे एक साथी कहने लगा मुफ्ती साहब नाबीदीन साहब की बेटी और आपके निकाह में, मैंने कहा फजाइल माल का दिफा मैंने किया आपने तो नहीं किया ना, आज जजा एहसान एहसान जैसे नहीं किया अल्लाह वैसा सिला भी देता है, और पूरी दुनिया में तबलीग जमात का दिफा जो मैंने किया है इसकी आपको मिसाल नहीं मिलेगी। हर्ज की बेटी आ गई तो फिर हमारा हक बनता है, इसमें हर्ज की बात कौन सी है, इसमें कोई शिकायत की बात तो नहीं है। वो जी निकाह मौलाना तला साहब ने पढ़ाया, मैंने कहा उनके बाप की किताब का दिफा किया तो निकाह उन्होंने पढ़ाया तो फिर क्या हो गया। मौलाना तला साहब दान पर कातों ने दुआ फरमाई और निकाह में शिरकत फरमाई और फिर वलीमा खाने के लिए सरगोधा मरकज आल उसूल जमात तशरीफ लाए, एक घंटे का बयान भी फरमाया और उसके बाद फरमाया हम वलीमा खाने के लिए आए हैं, ये मेरे लिए एहसास की बात है कि शेख जकरिया के बेटे हमारी दावत के बगैर घर तशरीफ लाएँ और अगर हमसे वलीमा खा कर दें ये हमारी सआदत की बात है। अल्लाह हम सबको इन सआदतों को हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। मैं इस पर कोई गुफ्तगु नहीं करता, मैं इतनी गुजारिश करता हूँ, मैंने आपकी खिदमत पे कहा, मुझे बादशाह जी कहते हैं कौन आपने तीन निकाह कर लिए ऐसे वक्त, मैंने कहा देखो इनमें एक मिनट को मेरा ज़ाया हुआ हो, को मेरे वक्त में फ़र्क पड़ा हो, को तारीख में कमी हुई हो, इस पर तो आपको दाद देनी चाहिए कि यार तीन बीवियों के बावजूद एक सेकंड भी काम में फ़र्क नहीं है। आप अंदाज़ा फरमाएं मैं रात 4 बजे घर पहुँचाऊँ, 4:15 बजे सोया हूँ, 9 बजे बयान किया है, 12 बजे यहाँ पहुँचाऊँ, कोई मैंने एक काम में तत्तुल आने दी है, कोई भी तत्तुल नहीं है, इस पर शाबाश दे, इस पर तरकीब करनी चाहिए।
मैं अब आपसे कहता हूँ, जिस दिन मेरा निकाह था उस दिन भी 5 अप्रैल को 5:30 बजे निकाह हुआ, 9:15 बजे सरोदा बयान था, 1:00 बजे दूसरा जलसा था, 2 बजे मैं घर पहुँचा, फिर 11 बजे वलीमा, फिर जुमे का बयान, फिर ईशा के बाद का बयान, और 3:00 बजे मेरा दुबई का सफ़र था। कुछ फ़र्क पड़ा इसे? तो फिर तुम्हें खुश होना चाहिए। इस पर आप लोग क्यों ऐसी बातें करते हैं? अल्लाह पाक हम सबको हौसले अता फरमाए। असल बात है कि बाज़ खुशियाँ बर्दाश्त नहीं होती तो उसके इज़हार का रंग निराला होता है। मुझे हजरत कारी मोहम्मद यासीन साहब दामत बरकातम अल्लाह की उम्र में बहुत बरकत अता फरमाए। सच्ची बात है कि मैं हजरत के मुँह पर नहीं कहता, हमें इतनी खुशी होती है हम छोटे हैं, जब हमारे जख्मों पर कोई आदमी पट्टी लगाए तो बंदा कितना खुश होता है। गम सदा जाते हैं, कारी साहब के मान के हमारे सारे गम ख़त्म फरमा देते हैं। हमारा 10 जून को इस्लामाबाद होटल में सेमिनार है। पहला हमारा सेमिनार इस्लामाबाद जना सुपर में था और उसकी सदारत हजरत मौलाना कारी मोहम्मद यासीन साहब दामत बरकातहुम ने फरमाई। मैंने कारी साहब को एक जुमला कह दिया, ज़ाहिर तकलीफ तो पता बड़ों को कहते हैं ना। मैंने कारी साहब देखे हमारा सेमिनार है, 2.5-3 लाख रुपया खर्च किया है, ये हजरात आकर खाना भी खा रहे हैं, सेमिनार भी सुन रहे हैं, एसी के मज़े भी लूट रहे हैं और यहीं बैठ के बातें करते हैं कि एजेंसियों का आदमी है, पैसे कहाँ से लाया है, कहाँ से इकट्ठे किए हैं। हालांकि मैंने 5-5 हज़ार 10 हज़ार पूरे पाकिस्तान में लड़कों से जमा किए हैं और जमा करके बयान भी सुनाए हैं, एसी के मज़े भी दिए हैं, खाने भी खिलाए हैं और फिर तरतीब भी करते हैं। मुझे कारी साहब दामपुर का तो फरमान लगे और ये बयान रिकॉर्ड पर मौजूद है। कारी साहब ने उस बयान में सदारती कलमात में फिर एक वाक्य सुनाया, फरमाया दो आदमी थे, एक मर्द और एक औरत, घोड़ा उनके पास था, वो सफर करने के लिए जाने लगे। अब उसने तय किया अभी सफर लंबा है और एक घोड़ा एक है और हमारे पास एक मर्द एक औरत है, सफर लंबा है, तरतीब यूं ना बना ले कि बीवी से कहने लगा कि तू घोड़े पर सवार हो जा और मैं इसको पैदल लेकर चलता हूँ, मैं सवार होगा तू लेकर चलना। आगे बस्ती आई, उन्हें कहते कैसा रंग जनान है, रंग मुरीद है, औरत घोड़े तो भाई था अभी पैदल चलता है। उसको बड़ी तकलीफ हुई, बीवी से कहता है चार फकीर नहीं है तू उतर जा, मैं घोड़े पर बैठ जाता हूँ। ये खुद घोड़े पर बैठा और बीवी घोड़े को लेकर चल रही है, अगली बस्ती गुजरे, होने का कैसा जालिम शोहर है, बीवी को चला रहा है, खुद घोड़े पर बैठा हुआ। अब जब आगे चले आप क्या करें, उन्होंने कहा ऐसा करें चलो घोड़ा वैसे लेकर चलते हैं, दोनों चले। जब दोनों चले घोड़ा खाली है, लोगों ने कहा ऐसा बुद्धू है, अगर सवार नहीं तो घोड़ा रखने की जरूरत क्या थी। चौथी बस्ती में चले आप क्या करें, उसने कहा भी देखो दोनों काम हमने देख लिए, अच्छा आगे गए, अब ये तो दोनों के बैठ गए, ये देखो कितना ज़ालिम आदमी है, बारी बारी चलते थे घोड़े की खुशी होती दोनों बैठ गए। अब बीवी ने कहा क्या करें, उसने कहा इसका हाल यही नजर आता है कि जैसे मर्जी है वैसे करें, इन लोगों ने किसी हाल में माफ़ नहीं करना। मुझे कारी साहब फरमाने के मौलाना हम आपकी पुश्त पे हैं, आप बिस्मिल्लाह पढ़ के काम जारी रखें और इनकी तनकीदात की परवाह न करें, तुम्हारे मरने के बाद कहेंगे एक बंदा हमारे हाथ से निकल गया, आप काम जारी रखो। और मुझे याद है मैं बहुत सारी बातें नहीं कहना चाहता, पिछले दिन जद्दा सऊदीया में एक तूफान खड़ा हुआ और बहुत से लोगों ने मुखालफत की, कारी साहब की तशरीफ ले गए और यकीन कर मुझे इतनी खुशी होती है मैं बता नहीं सकता। हमारे पाकिस्तान के उलमा से गालिबन वाहिद या दूसरे आदमी कारी साहब होंगे, जब लोग इनको मिलना मेरे खिलाफ बात करने के लिए, पर मैं अभी पहले मैं मौलाना से बात करूँगा फिर तुम्हारी बात सुनूंगा, जब तक उससे नहीं बात करता तुम्हारी बात मैं सुनने के लिए तैयार ही नहीं। अब तो अकाबिर मैं इसलिए कहता हूँ ऐसे मशायख मिलते हैं तो बहुत बड़ी सादत होती है, अल्लाह की उम्र में बरकत अता फरमाए, अल्लाह मशायख के सारे हमारे सर पे कायम दाम रखे। हजरत हदीस में आता है जन्नत वालों की आमद में दीदार करवाएंगे, इस हदीस को उलमा से पूछते हैं कि जुमले मौजूद है, हदीस कुतुब का नाम बता दें जिनमें उलमा से पूछ लें, जिसमें उलमा के पूछने के अल्फाज मौजूद है, किताब तो मेरे जहन में नहीं है लेकिन ये मौजूद है कि क़यामत के दिन जन्नत में उलमा जाएंगे, जब अल्लाह पूछे ख्वाहिश उलमा से पूछेंगे ख्वाहिश, शायद उलमा बताएंगे ये ख्वाहिश अल्लाह से करो, अल्लाह में अपना दीदार करवा दें। अल्लाह हम सबको बात समझने की अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अब बगैर तख़ीर के हमारे इत्तेहाद अहले सुन्नत वल जमात के मरकज़ी अमीर हज़रत मौलाना मुनीर अहमद मुनव्वर दामत बरकातहुम तशरीफ लाएंगे और हजरत अपना खिताब फरमाएंगे, खिताब मुख्तसर और जामे होगा। हमने पूरी कोशिश की है कि वक्त पर अपने इस गुफ्तगू को समेट दिया जाए और उससे कबल अगर मौलाना करना चाहिए।